हाय गाइस, मैं हूँ ऋषि और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल ऋषि ओनली स्टेटस को। तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज मैं बताऊंगा सरकारी फ़ोन में रिंगटोन कैसे सेट करें, वो भी मोबाइल से। तो गाइस देखते रहिए हमारे वीडियो को। सबसे पहले आपको सेटिंग को सेलेक्ट करना होगा, उसके बाद नीचे आना होगा। सबसे नीचे यहाँ पर आपको साउंड लिखा हुआ होगा, उसको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दिया जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं मैं KGF का रिंगटोन सेट कर लिया हूँ। अभी इसको क्लिक करके क्लिक कर देना है। इसको भी वैसे करके ओके पर क्लिक कर देना है। तो गाइस ये कैसा लगा आपको कमेंट में ज़रूर बताना और लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।